अस्सलाम वालेकुम देसी खाने किचन में खुशह आमदी आलू करेले की एक नए अंदाज और एक नए तरीके से सब्जी की रेसिपी शेयर करूंगी कि इसको किस तरह से बनाना है इसमें कड़वाट को किस तरह से हमने खत्म करना है इसमें कौन सी सीक्रेट चीज डालेंगे जिससे एकदम परफेक्ट आपके ये आलू करेले की सब्जी बन के तैयार होगी अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो बड़े के आप बच्चे भी आपसे मांग मांग के शौक से खाएंगे एक रोटी की जगह पे दो दो रोटी खा जाएंगे इतनी ये मजे की सब्जी बन के तैयार है जी फटाफट आलू करेले की सब्जी बनाना स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले एक बर्तन लेंगे इसमें हम डाल देंगे हाफ कुकिंग ऑयल तो एक किलो सब्जी है मेरे पास तो सबसे पहले हमने ऑयल को गर्म कर लेना है यहाँ तो पर आधा किलो मैंने करेले लिए हैं करेले को मैंने इस तरह से बीज में से कट करके इसके बीज निकाल के इसके तो बाद मैंने आधे घंटे के लिए नमक लगा के रखा ताकि कड़वा पानी सारा निकल जाए उसके बाद अच्छे से धो जो ये छोटी सी टिप्स जेन में रखनी है इस तरह से छानी के ऊपर रखना है ताकि सारा पानी रिमूव हो जाए अभी हम इसमें डाल देंगे करेले तो करेलों को हमने फ्राई कर लेना है तकरीबन पांच मिनट तक करेलों की कड़वा ताकि अच्छे से निकल जाए पांच मिनट तक करेलों को मैंने फ्राई कर लिया है आप देख सकते हैं हाई फ्लेम पे मैंने करेले फ्राई किए हैं इस तरह से हल्का हल्का गोल्डन कलर आ चुका है करेलों के ऊपर यहाँ पे जो कड़वा है करेलो की एटी परसेंट यहाँ पे कड़वा करेलों की खत्म हो चुकी है फ्राई करते हुए तो अभी हम इस तरह से एक में निकाल लेंगे तो बाकी के जो कटवाट है इसमें हम एक सीक्रेट पीस डालेंगे जिससे यकीन करें आपके बच्चे भी मांग मांग के आपसे करेले खाएंगे बिल्कुल इसमें करेलों का पता ही नहीं चलेगा की हमने शामिल किया है या नहीं चाहिए करेलों को एक साइड का लिए भी हम इसमें डालेंगे वन टीस होमजी जीरा जीरे भल्का सा कड़कड़ाएंगे यहाँ पे आँच करेले निकालते हुए बिल्कुल मैंने लो कर ली तो यहाँ पे हम डाल देंगे तीन अदद प्याज हाई फ्लेम पे हम प्याज को फ्राई कर लेंगे गोल्डन कलर आने तक तो यहाँ पे आधा किलो मैंने आलू लिए हैं और इस तरह से बिल्कुल बारीक बारीक छोटे साइज में मैंने इसकी ना कटिंग कर ली इस तरह से बिल्कुल बारीक सी कटिंग कर लेंगे तो आलू को पानी में डिप करके रखा है ताकि आलू उपले ना हो तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हल्के हल्के पिंक हमारे प्याज हो चुके हैं बहुत ज्यादा हमने प्याज को जलाना नहीं है बस इतने करेंगे अभी हम इसको आलू डाल देंगे आलू डालने के बाद हम आलू को भी प्याजों के साथ फ्राई कर लेंगे इससे टेस्ट अच्छा आएगा आलू करेले का इस तरह से लाजमी आप बनाएं और मुझे फीडबैक दें कि इस तरह से आपने सब्जी बनाई है तो कैसे तो पांच मिनट तक आलू को प्याज के साथ अच्छे से फ्राई कर लिया है आप देख सकते हैं आलू भी हमारे हल्के हल्के गोल्डन कलर के हो चुके हैं तो इस स्टेज में हम इसमें शामिल कर देंगे टमाटर तो टमाटर यहाँ पे एक टमाटर लिया और दो से तीन हरी मिर्चे लिए काट के डाल देंगे तो वैसे जो करेले की सब्जी बनती है इसमें टमाटर और प्याज का बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है तो मैं इसमें सिर्फ एक टमाटर डालूंगी बाकी मैं इसमें एक और चीज डालूंगी जिससे केले आपके एकदम परफेक्ट और बहुत मजे के बन के तैयार होंगे यहाँ पे हम मिसाले ऐड करेंगे सबसे पहले वन टी स्पून नमक या अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप यहाँ डाल सकते हैं टी स्पून धनिया पाउडर वन टी स्पून मिर्च का पाउडर हाफ टी स्पून हल्दी तो मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे और यहाँ पे हमने मसालों को बुनाई कर लेनी है और थोड़ा सा हम इसमें पानी ऐड करेंगे ताकि मसाले हमारे गले में हम मिसालों को जहाँ पे अच्छे से भून लेंगे तीन से चार मिनट तक चम्मच चलाते हुए वक्त पे वक्त तो ऐसी आलू को मैंने तीन से चार मिनट तक सब्जी के साथ मिसालों के साथ अच्छे से भून लिया है मसाले भून चुके हैं आप देख सकते हैं ऑयल सेपरेट हो चुके हैं अभी आपको ये ऑयल ज्यादा नजर आ रहा है ज्यादा नहीं है बाद में हम इसे किसी और काम में ला सकते हैं तो अभी हम इसमें डालेंगे ये एक छोटा कप पानी का मीडियम टू लो आंच पे इसको ऊपर ऐसी कवर कर देंगे ताकि आलू पहले भी जब हमने फ्राई किए थोड़े से ये फ्राई हो चुके हैं सॉफ्ट हो चुके हैं तो बाकी भी जो इसमें कसर है आलू हमारे सॉफ्ट हो जाए जी जो आलू को कवर करके मैंने पका लिया तीन से चार मिनट तक आलू जो है हमारे तो गल चुके हैं तो इसी तरह से आलू गलने चाहिए इस तरह से ये हमने एक तोड़ के देख लिए अच्छे से गल चुके हैं इसी स्टेज भी हम इसमें डाल देंगे फ्राई की और, और इस तरह से मिक्स कर लेंगे और अभी हम इसमें सीक्रेट चीज डालेंगे जिससे एकदम परफेक्ट हमारे मजेदार से जबरदस्त से ये आलू करेले की सब्जी तैयार होगी तो जब आप बच्चों को खिलाएंगे बिल्कुल बच्चे जो है ना जज नहीं कर सकेंगे कि आपने इसमें क्या ऐड किया है जी तो इसमें हम डालेंगे दो खाने के चम्मच अनारदाना पाउडर अगर आपके पास अनारदाना पाउडर नहीं है तो आप अनारदाना पाउडर की जगह पे अनारदाना पीस के डाल सकते हैं अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे तो यहाँ पे हम तीन से चार मिनट तक मीडियम आंच पे आलू करेले और अनारदाने तो अच्छे से पकाएंगे ताकि अनारदाने का टेस्ट अच्छे से ये आलू और करेले के अंदर डिवेलप हो जाए तो जी अच्छे से हमने तीन से चार मिनट तक बुनाई कर लिया है अभी हम इसमें ऐड करेंगे गर्म मसाला पाउडर आप फिर स्पून के करीब तो मिक्स करेंगे मिक्स करने के बाद इसको हम ऊपर से कवर कर देंगे तीन से चार मिनट के लिए आंच बंद करके ताकि इसमें दम आएगा और एकदम परफेक्ट हमारी ये आलू करेले की सब्जी तैयार हो जाए जी तो माशाल्लाह लुक चेक करें कितने जबरदस्त आलू करेले की हमारी सब्जी बन के तैयार हुई अगर आप इस तरह से आलू करेले की सब्जी बनाकर तैयार करेंगे तो यकीन जने आपको बच्चों को पता भी नहीं चलेगा की आपने इसमें करेले एड किए हैं ये इतनी मजे की और इतनी परफेक्ट तरीके से इस तरह से ना बनती है अगर ये मेरी आलू करेले की सब्जी की रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन लाजमी प्रेस करें इससे मेरी हर निग आने वाली वीडियो आप सबसे पहले देख सकेंगे इंशाल्लाह ताला एक नई रेसिपी के साथ हजर होंगे तब तक के लिए अल्लाह अल्लाज